अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि ऑल व्यूअर्स खैरियत से होंगे। तो आज आपके लिए मैं MF 240 2000 मॉडल लेके आया हूँ। ये जो इसकी पिक्चर है ये 2006 मॉडल है। इसकी वीडियो भी मैंने लगाई हुई। चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये है 2000 मॉडल MF 240 2000 मॉडल। ये देखिए इसके टायर अगले जौन से हैं बिल्कुल ज़ीरो हैं। इसके अब शो की बात करते हैं। ये चेक करें इसकी शो और इसकी चेसी कलर जौन सा है। अब इसकी चेसी कलर बात करते हैं। 12-14 आने इसकी चेसी कलर है। 13 आने तो कंप्लीट है। ये देखें अब इसके टायर चेक करें। 6 आने टायर हैं। मडगार्ड साफ़ हैं। 2000 मॉडल ट्रैक्टर बहुत ही साफ ट्रैक्टर है। ये देखें रिम चेक करें साफ रिम में प्लेटें लगी हुई हैं अभी तक इसको। ये चेक करें पीछे करते बाद हुक की और टूपों का रंग चेक करें। 2000 मॉडल बिल्कुल जेन्युइन ट्रैक्टर बहुत ही कमाल ट्रैक्टर है। नंबर भी लगा हुआ है इसको। दोनों साइड से टूपों का रंग 12-13 ने मडगार्ड साफ मडगार्ड है। छत भी लगी हुई है। नंबर भी लगा हुआ है। बम्पर नहीं लगा। टायर जो से इसके ख़त्म हुए हैं बिल्कुल। 6 आने टायर हैं। ये चेक करें बहुत ही जेन्युइन ट्रैक्टर है। हाइड्रोलिक पंप डीजल पंप ओके है। आगे पीछे सब लाती है और परकन इंजन में। ये परकन में बहुत ही साफ ट्रैक्टर है। ये चेक करें बिल्कुल साफ ट्रैक्टर है। मालिकों का नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा। ये चेक करें फ्रंट से आपको चेक कराते हैं। ये हुड इसका जाली चेक करें साफ। उम्मीद करता हूँ मुकम्मल व्यू करते हैं आपको। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपके लिए नई वीडियो लेकर ओके।